बदलते मौसम में हर घर में सर्दी जुखाम खांसी की समस्या आम बात हो जाती है दोस्तों। तो आज मैं आपके लिए ऐसा रेमेडी लेके आई हूँ जो कि बच्चे बूढ़े सभी पर असर करेगा। नमस्ते दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद करती हूँ आप सब अच्छे ही होंगे, मैं भी अच्छी हूँ। स्वागत करती हूँ अपने सारे दोस्तों का आपके अपने ही चैनल में। पर तो दोस्तों, आज मैं आपको ऐसा घरेलू नुस्खा बताऊँगी जो कि आपके बहुत ही दिनों से जमे हुए बलगम और कफ और बहुत पुराना खांसी सर्दी जुखाम, उसमें भी आपको यह जो है आज के इस नुस्खे से आपको बहुत ही फ़ायदा पहुंचाने वाला है। यह आपके जोड़ों के दर्द को भी कम करता है। किसी भी प्रकार के आपको दर्द रहता है, कब्ज की शिकायत है, यदि आपके वेट लॉस नहीं हो रहे हैं, बहुत ज़्यादा आपके वेट जो है वज़न जो है बढ़ रहे हैं, तो यह आपको उसमें भी ये फ़ायदा पहुंचाएगा। यह बहुत चीज़ों में आपको फ़ायदा दिलाता है दोस्तों। यह है पान की पत्ती। तो आप लोग देख पा रहे हैं, यह है पान जो कि हम लोग पूजा पाठ में या बहुत शौकीन आदमी है, पान को खाते भी हैं बहुत शौकीन से। वो वही पान बटर लीफ देखिए कुछ इस तरीके का होगा। यह हर जगह में बहुत आसानी से मिल जाता है, क्योंकि पान का इस्तेमाल हर जगह में होता ही है। जो कोई खाता है, कोई पूजा पाठ के लिए ज़रूर इसको खरीदते हैं होंगे। आप लोग अच्छे से पहले देख समझ लें कि यह पत्तियां जो हैं वो पान की है पत्तियां। आज मैं इसका ही ऐसा घरेलू नुस्खा आपके साथ में शेयर करने वाली हूँ, ना कि आज से पहले आपने इस तरीके से नुस्खा बिल्कुल भी नहीं देखा होगा। और यह बड़े क्या बच्चे भी असर दिखाएगा। सिर्फ इसका जो बनाने का तरीका है आप अच्छे से आना चाहिए। मैं यहाँ पर क्या करूँगी दोस्तों, 2 पान का इस्तेमाल कर लूँगी। तो यहाँ पर मैं 2 पान ले रही हूँ और 1 पान को इसको रख देंगे साइड में। और सबसे पहले क्या करना है चलिए देख लेते हैं। तो हम यहाँ पर क्या करना है कि सबसे पहले पान को अच्छे से हमें धो लेना है, साफ़ कर लेना है। और इसको साफ़ करने के बाद ही यूज कर दीजिएगा। कितना भी धुला हुआ है उसे आप ज़रूर धोइएगा। आपको अपने घर में साफ़ स्वच्छ करना ज़रूरी होता है दोस्तों, क्योंकि पान की पत्तियाँ इस तरह बहुत ही तरह की दिनों से रखी होती है, स्टोर की होती है और गंदगी से भरी होती है, तो इसे साफ़ करना ज़रूरी होता है। तो आप अपने यहाँ पत्तियाँ को अच्छे से धो लीजिएगा। उसके बाद आपको 2 पान के पत्तियों से बना रही हूँ इस रेमेडी को। तो बड़े आदमी के लिए काढ़ा बनेगा और आराम से उनको 2 टाइम के लिए ये हो सकता है। टाइम अगर ज़्यादा बनाना है तो उसके हिसाब से आप कम या ज़्यादा कर सकते हैं। तो काढ़ा पत्तियों से बनाना है। एक टाइम में आप चाहें तो 3-4 जने के लिए ले सकते हैं। यह काढ़ा जो जब भी आप लेंगे तो आपको 2 टाइम लेना बहुत ज़रूरी है। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिएगा और वीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। तो आपको क्या करना है, पहले आपको पान की पत्ती को अच्छे से धो लेना है। रेमेडी अगर पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। तो इसका जो बीच वाला पार्ट है हमें अच्छी से निकाल देना है। इसका थोड़ा थोड़ा स्वाद कसेला टाइप का आता है। यह पान के पत्तियों में इतना ज़्यादा भरपूर मात्रा में कैल्शियम पाया जाता है जो आपके हर प्रकार के दर्द को कम करने में बहुत ही फ़ायदा करता है। और गुड़ इसमें बहुत ज़्यादा पाए जाते हैं, आपके दर्द को भी कम करने में बहुत अच्छा सहायता करता है। तो यहाँ पर देखिए पान के पत्तियों को धोने के बाद उसका जो डंठल वाला पार्ट है उसको ज़रूर से निकाल लेना है। उसके बाद में सारे पत्तियों को हम लोग इस तरीके से छोटे छोटे टुकड़ा तोड़ लेंगे। और इसके साथ अभी क्या डालना है वह सारे मैं आगे धीरे धीरे से आपको बताती चली जाती हूँ। तो वीडियो को यदि भागा भागा के देखेंगे तो हो सकता है कि जितना गुड़काड़ी जितना असरदार मैं आपको बना के दिखाने वाली हूँ वो आपसे रह जाए, क्योंकि इसमें छोटे छोटे से चीज़ जो हैं घर में ही मौजूद रहता है उसका भी इस्तेमाल करेंगे, तभी यह बहुत अच्छा गुड़कारी होगा। पान के पत्तियों के सेवन से आपके भोजन बहुत अच्छे से पचता है। जो आपके पेट फूलने का शिकायत रहता है, हल्का फुल्का आपके पेट में दर्द रहता है, खाना खाने के बाद तुरंत आपका जो है एकदम से पेट में मरोड़ सा होने लगता है, जैसे पेट बहुत ज़्यादा फूला फूला है। पान के पत्तियों का यदि आप सेवन इस तरीके से करते हैं तो आपको बहुत ही फ़ायदा पहुंचाता है। और इसको हर कोई भी पी सकता है। यह जो है आज आपको बना के दिखा रही हूँ काढ़ा ना, इसको हर उम्र के बच्चे बड़े जो भी हैं ले सकते हैं। कोई भी इसका नुकसान नहीं है, इसका फ़ायदा ही फ़ायदा है, कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं होता है। दोस्तों मैं पान के पत्तों से तेल कैसे बनाया जाता है उसका भी वीडियो आपको डाल दूँगी अपने चैनल पर, आपके जो देख सकते हैं। तो क्या करना है दोस्तों, आपको कुछ भी नहीं करना है। तो यहाँ पे उसका वीडियो मैं आपको ज़रूर डालूँगी। तो अपने चैनल पर आपको
क्या करना है आगे चलिए दिखा रही हूँ कि इसके लिए बनाने के लिए आपको क्या करना है। पहले कोई सिलवट्टा या जैसे कूटने के लिए आप ले सकते हैं, या फिर आप चाहें तो मिक्सर में भी इसे थोड़ा थोड़ा बारीक करके कूट सकते हैं। दोस्तों इसके पान की पत्तियों को हम लोग डाल देंगे। पान की पत्तियाँ जो है बहुत ज़्यादा ये यानी कि बहुत ही ज़्यादा चिकना होता है, आप देख पा रहे हैं। तो इसको थोड़ा थोड़ा कुचलना बहुत ज़रूरी है। पान की पत्तियाँ तो यदि आप कुचल के इसका इस्तेमाल करते हैं तो काढ़ा में, तो इसका जो गुड़ है जो हमें चाहिए उसका रस वो बहुत आराम से आपको मिल जाएगा। तो यहाँ पर पान की पत्तियों को कुछ इस तरीके से कुचल हुए इसको एकदम क्रश कर लेना है। इसके साथ ही में हम लोग डालेंगे कुछ और चीज़ें, बाकी वगैरह आपको नहीं डालना है। बस इस तरीके से हल्का हल्का घुमाते हुए, जिससे इसका रस जो आराम से इससे निकल जाए। इसका खुशबू बहुत ही अच्छा आता है। तो हमें क्या करना है, देखिए पान का सेवन करने के, यदि पान में चूना डाल के हर रोज़ एक पान का सेवन करते हैं ना दोस्तों, तो कितना भी ज़्यादा उम्र के हो जाएं, कितनी भी ज़्यादा आपका उम्र हो जाए, तो आपकी कभी भी हड्डियां जो है कमज़ोर नहीं होंगे और हड्डियों के दर्द से आप बचे रहेंगे, जोड़ों के दर्द से आप बचे रहेंगे। ऐसे ऐसे अब हमारे बड़े बुजुर्ग जो हैं बोलते पान के सेवन करने का तरीका सही आना चाहिए। यदि उसमें बहुत सारा पान मसाला या कत्था वगैरह डाल के खाया जाता है तो फिर फ़ायदा नहीं करता है। पान खाने का तरीका अच्छे से यदि अपनाएं तो उनको जोड़ों का दर्द कभी भी नहीं होता है। तो चलिए पान को थोड़ा क्रश कर लेते हैं अच्छे से। तो यहाँ पर पान की पत्तियों को हल्का हल्का सा इस तरीके से कर के देख लिए, इसमें आपको दिखा रहे होगा कि साथ में कैसे क्रश हो गया है। इसमें 4 से 5 तुलसी के पत्ते भी धोकर डाल लेना है। तुलसी के पत्ते को भी हर जगह बहुत आसानी से मिल जाता है। यदि आपको आसानी से मिल जाए तो आप इसमें ज़रूर डालिए। इसमें तो इतना ज़्यादा पावर होता है तुलसी के पत्तियों में। यदि आप सिर्फ चाय भी बना रहे हैं उसमें भी 2 पत्तियाँ डालकर हर रोज़ पिएँ तो भी आपको काम सर्दी में आती है, खांसी एकदम अच्छा हो जाता है और अपने परिवार को भी बचाए रखें। कुछ भी गुड़कारी होता है तुलसी को, तो दोस्तों यहाँ पर 4-5 पत्तियाँ तुलसी की डालनी होगी। अच्छे से तुलसी पान को अच्छे से हमें कूट लेना है इस तरीके से। तो यहाँ पर दोनों पत्तियों को बहुत अच्छे से हमें कूट लेना है। उसके बाद और हल्का हल्का फुल्का मोटा रह गया है तो उसमें कोई दिक्कत नहीं है। इसी तरीके से आपको भी तैयार करना है। दोस्तों एक मैं काढ़ा का वीडियो डाली हूँ, वो भी आपको देख लेना है, पत्तियों से काढ़ा बनाने का तरीका। लेकिन हर श्रृंगार का जगह बहुत ही आसानी से मिल जाता है, लेकिन जो ऐसे जगह पर रहते हैं, शहर में रहते हैं, उनको कहीं नहीं मिल पाता है तो वह नहीं बना पाएंगे। लेकिन हर जगह पर काढ़ा बनाने की तरीका आप देखकर बना सकते हैं। आपको ऐसा असर दिखाएगा ना कि आप उसका असर देख के विश्वास नहीं कर पाएंगे कि आज से पहले इतना ज़्यादा कष्ट था, हमें उसको पीने के बाद तुरंत आराम हो जाता है। कष्ट इतना जल्दी ख़त्म हो गया कि बहुत गुणकारी काढ़ा बनकर तैयार होता है। तो यदि आपको बनाना है दर्द के लिए तो वो भी वीडियो आप देख लीजिएगा हमारे चैनल पर। आप लोग चाहें तो एक बार चेकआउट कर ज़रूर देख सकते हैं, आप लोग बहुत पसंद आएगा आपको। जो जिनको मिल जाता है हर श्रृंगार की पत्तियाँ, बहुत ही आसानी से आप उस चीज़ का काढ़ा बना के पिएँ। और जिनको पान मिल जाता है बहुत आसानी से वो इस चीज़ का बना के पीते हैं। पान का जो है काढ़ा होता है उसका जो गुड़ है अलग, और हर श्रृंगार का जो गुड़ अलग होते हैं, वो बच्चों को आसानी से नहीं पी पाते हैं, थोड़ा कड़वा का टेस्ट होता है। तो आप लोग ज़रूर दोनों काढ़ा को बनाकर पी के देख सकते हैं। देखिएगा अभी पान और तुलसी अब पत्ते इस तरह हमें थोड़ा थोड़ा अलग देर के लिए, थोड़ी 10 मिनट के लिए रख लेना है। अब यहाँ पर डालेंगे अगला सामग्री, वो है अदरक। तो अदरक का भी हमें आधा टुकड़ा ले लेना है। अदरक में भी बहुत ही अच्छा औषधि गुण होता है जो आपको सर्दी खांसी जुकाम से आपको बचा के रखता है। और अदरक में भी ऐसा पोषक तत्व, ऐसा गुण है, औषधि है गुड़ जो आपको जोड़ों के कमर के दर्द को भी कम करता है। यहाँ पे देखिए छोटा टुकड़ा अदरक का हम ले लेंगे। यदि आप बड़े के लिए बना रहे हैं तो थोड़ा बड़ा मात्रा कर दीजिएगा, और बच्चे के लिए बना रहे हैं तो थोड़ा ही लीजिएगा। अदरक थोड़ा हल्का कड़वा होता है, तो यहाँ पर देखिएगा आधा इंच का अदरक टुकड़ा ही इस्तेमाल कर रही हूँ, देख पा रहे हैं। अब इसमें लेंगे अगला सामग्री है, वो है गुड़। तो गुड़ बहुत ही अच्छा इम्यूनिटी बूस्ट होता है गुड़ से। जिनको गुड़ खाना है, वो डस्ट एलर्जी है, उनको भी फिर एलर्जी से
यह गुड़ बचाता है। यदि आप डायबिटीज़ की मरीज़ हैं तो दोस्तों आप यदि गुड़ खाते हैं हो तो इस्तेमाल कीजिएगा, नहीं खाते हैं तो आप गुड़ को स्किप कर दीजिएगा। लेकिन गुड़ डालने से यह जो काढ़ा और भी ज़्यादा पावरफुल बन के तैयार होता है। गुड़ का इस्तेमाल कैसे करेंगे चलिए बताती हूँ। गुड़ को भी हम लोग इसी तरीके से कद्दूकस करके इस्तेमाल करेंगे। देखिए आप चाहें तो इसका टुकड़ा भी डाल सकते हैं और बहुत ज़्यादा गुड़ नहीं डालेंगे। गुड़ डालिएगा ज़रूर। इसका जो गर्माहट होता है वो भी, यदि आप सर्दी खांसी के लिए कुछ भी बना रहे हैं, कफ के निकालने के लिए, बलगम को निकालने के लिए कोई भी रेमेडी बना रहे हैं तो उसमें गुड़ थोड़ा डालिए ज़रूर। यह बहुत ही ज़्यादा सहायता करता है बलगम को निकालने में। यहाँ पर देखिए आप गुड़ कोई सा भी ले सकते हैं। जो गुड़ एक गोला में आता है, एक होता है ना गीला गीला गुड़ होता है, आप उसका भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो यहाँ गुड़ को करीब 2 चम्मच के हम करीब इस्तेमाल करेंगे। थोड़ा सा मैं बचा के रख रही हूँ तो अभी इसका इस्तेमाल हम बाद में करेंगे। अब जो अगला सामग्री है वो है गोल मिर्च यानी काली मिर्च। तो यहाँ पर मैं 4 से 5 इस्तेमाल कर रही हूँ। यदि आपके पास काली मिर्च का पाउडर है तो आप उसका भी इस्तेमाल कर सकते हैं, नहीं तो आप इस तरीके से काली मिर्च को भी हल्का सा तोड़कर और डाल सकते हैं। मैं बहुत ही अच्छा इसका फ़ायदा मिलेगा। तो मरीच को अच्छी तरह से कूट लेना है आपको। अब इसमें थोड़ा सा पानी और डाल देते हैं। पानी डालने के बाद इसको निकाल लेंगे बहुत ही अच्छे से, क्योंकि इस तरह से दोस्तों भीगा हुआ था। इसमें हमने पान के पत्ते क्रश करके रखे थे। इसी पान के पत्ते में 4 से 5 काली मिर्च का इस्तेमाल आप कर लीजिएगा। इसमें ज़्यादा नहीं डालना है, कोई भी चीज़ इसमें नहीं डालना है ज़्यादा। साथ में इसमें गुड़ डाल देंगे, अदरक को भी डाल देंगे। आप याद रखिएगा इसमें क्या क्या चीज़ डाला गया है। जो भी चीज़ें इसमें डाले गए हैं वो तभी वो जाके अच्छा बनेगा। जो भी चीज़ इसमें डाले हैं कुछ ऐसा नहीं है जो कि आपको आसानी से ना मिले। हर चीज़ ऐसा है जो हम लोग घर में ही हमेशा पा सकते हैं, लोगों किचन में ही रहता है। अब गुड़ को भी थोड़ा सा इसमें हम घुला लेंगे बहुत ही अच्छे से। तो देखिए और पानी को इसमें डाल रहे हैं। पानी को आप किसी भी गिलास से ले लीजिएगा, आप वो आपका नाप है रहेगा। अब गुड़ देखिए बहुत अच्छे से इसमें घुल गया है। अब चलिए हम इसको रख देते हैं 5 मिनट के लिए, तब तक इसका फूल जाए। फूलने के बाद मैं आपको काढ़ा बनाने का तरीका बताऊंगी। अब इसमें डाल देंगे 1 चुटकी के जितना अजवाइन। अजवाइन बहुत ज़्यादा नहीं, बस थोड़ा सा डालिएगा। अजवाइन जो है आपके भोजन को बचाने में काम करता है और जो कफ सर्दी रहता है उसमें भी एकदम ये फ़ायदा करता है। दिन जो बलगम होता है उसे निकालता है। यदि आप बलगम को निकालने में मदद करना चाहते हैं तो आपको ज़रूर लेना चाहिए। ज़्यादा परेशान होने वाली बात नहीं है। फिर आपको आगे वो है कुछ बीमारी का रूप ले लेता है, उसके लिए भी ये फ़ायदा करता है। आप लोग को कफ सर्दी बलगम तो इस टाइप घरेलू नुस्खे काढ़ा है उसको ख़त्म करने का कोशिश करें। दोस्तों मैं आपके साथ में जो भी शेयर करती हूँ, जो अपने बुजुर्ग से मैंने सीखा है वही आपके साथ में शेयर करती हूँ। आप लोग भी ज़रूर से आजमा के देखिएगा। यह घरेलू नुस्खे छोटे छोटे से नुस्खे ही हैं जो हम लोगों को ऐसा हल्का फुल्का कफ जुकाम सर्दी को गांव के तरफ में ठीक किया जाता था। घरेलू नुस्खा से ही आपके साथ में वही शेयर करती हूँ। वीडियो ज़रा सा हेयरफुल अच्छा लगता है तो आप वीडियो को लाइक करके अपने जानने वाले को शेयर ज़रूर कीजिएगा। और चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को ज़रूर रिक्वेस्ट करती हूँ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना और बेल आइकन बटन को ज़रूर प्रेस करना। तो वो लोग आप लोग घर बैठे बहुत सारा होम रेमेडी देख रहे होंगे, सीख जाएंगे। छोटे मोटे इस टाइप के कुछ भी कष्ट हो उसको दूर भगा सकते हैं। अब दोस्तों यहाँ पर ले लेना है आपको कोई सा भी बर्तन और उसमें आपको क्या करना है कि पानी 2 गिलास के हिसाब में आपको डाल देना है। और यहाँ पे जो काढ़ा मैं बना रही हूँ ये 1 जने को पीने के टाइम के लिए बना रही हूँ। और ये जो है पान वाला चीज़ है इसको हम लोग इसमें डाल देंगे। देखिए यह काढ़ा बनाने का तरीका अच्छे से आप सीखिएगा, समझिएगा, तभी आप इसको अच्छे से बना के यूज कर सकते हैं। अभी काढ़ा को चढ़ा देना है चूल्हे पर और इसको उबालना है। तो शुरू में आपको थोड़ा सा आँच को तेज़ करके उबालना है, जिससे
जिससे कि यह गर्म हो जाए। काढ़ा बनाने का तरीका कैसे आपको बनाए, शुरू में आप आँच को तेज़ रखिए। जब यह गर्म हो जाए काढ़ा का पानी, तो फिर आप क्या कीजिएगा, आँच को मीडियम साइज़ का कर दीजिएगा, जिससे धीरे धीरे उबले और इसमें चीज़ें डाले हुए हैं सारे का रस जो ये पानी में आ जाए। और बहुत से तेज़ आंच पर आपको इसे उबालना नहीं है, नहीं तो काढ़ा आपको लगेगा कि बन चुका है, लेकिन यह अच्छे से तैयार नहीं हो पाता है। तो इसके लिए आपको 2 गिलास पानी डाली हुए तो आप आधा गिलास पानी बच जाए, इतना आपको पकाना है। इसके बाद ही काढ़ा तैयार होगा। तो इसको कम से कम 10 से 12 मिनट तक आपको उबालना है। तो अभी देखिए जैसे ही यह पानी गर्म हुआ है, अभी थोड़ा देर इसको तेज़ आंच पे उबाल रही हूँ। अब ये बहुत अच्छे से उबलने लगा है, देख पा रहे हैं 3 से 4 मिनट हो चुका है काढ़ा को उबलते हुए तेज़ आंच पे। अभी देखेंगे आंच बिल्कुल जैसे आप लोग फ्लेम कीजिएगा चूल्हे का एकदम से, ये लगेगा कि पकना बंद हो गया है। और धीरे धीरे से देखिएगा काढ़ा में जो कलर है वो अच्छा से आना शुरू हो चुका है। तो चलिए अब काढ़ा से आधा गिलास पानी जल जाता है, तब 12 से 10 मिनट के बाद आपको दिखाती हूँ। और इसका पीने का जो तरीका है वो भी आपको आगे बताती हूँ। तो हमारा जो है ये काढ़ा है उबल चुका है, 10 मिनट हो चुका है। और देख पा रहे हैं पत्तियों का कलर बिल्कुल चेंज हो गया है और काढ़ा हमारा एकदम से तैयार हो गया है। इसका कलर देखिए बहुत ही अच्छा डार्क हो गया है। तो अभी क्या करेंगे, हम लोग चूल्हे को बंद करके काढ़ा को हल्का सा ठंडा होने देंगे। बहुत ज़्यादा खोला हुआ है तो गर्म है, तो इसे हमें ठंडा करना है और इस पर ढक्का लगा कर रख देना है। गैस बंद करके आपको दिखाती हूँ क्या करना है। अब इसे 1 गिलास काढ़ा आपको पीना है। तो निकालने के बाद आपको क्या करना है, उसको ढक के रखने के बाद जिसमें पत्तियाँ वगैरह है उसके साथ ही ढक के रखे थे। इसे सुबह काढ़ा आपको सुबह चाय लेते हैं उस समय आपको पीना है काढ़ा को फूँक फूँक के। तो आपको इसे अच्छी तरह से छान लेना है और गर्म गर्म ही आपको इसे पीना है। और याद रखिएगा आपको इसी आसानी से पीना है। दोस्तों इतना आपको लेना है आधा गिलास के बराबर और सेवन करना है। सुबह में आपको खाली पेट ही इसको पीना है और शाम में पहले जब खाना खाने से पहले यानी कि 6:30 बजे के बीच में आप शाम को भी इतना मात्रा में काढ़ा ले सकते हैं। गर्म के करके ही आपको काढ़ा को दोबारा पीना है। उसको फिर से इस्तेमाल करने के बाद हल्का गुनगुना करके लेंगे, उसके बाद काढ़ा को छान के लेंगे। दिन में 2 टाइम आपको इसे ले सकते हैं और अपनी कितनी मात्रा में लेना है। भयंकर से भयंकर जुकाम सर्दी की शिकायत आपको देखिएगा कितना आराम पहुँचेगा। आपके जोड़ों का दर्द भी धीरे धीरे से कम होने लगेगा और आराम मिलेगा। आप इसका इस्तेमाल 3 दिन लगातार कर सकते हैं, 2 टाइम। उसके बाद 3 दिन के बाद कुछ दिन आराम रहेगा तो आप उसे 1 टाइम भी कर सकते हैं। 2 टाइम यानी कि 6 बार आपको जो है कितना भी पुराने खांसी जुकाम उसके आपको लाभ मिलेगा। यदि आपको थोड़ा बहुत रह गया है तो आप 3 दिन के बाद इसको 3 दिन पी सकते हैं लगातार। आपको बहुत लंबे समय तक कोई भी चीज़ टाइप नहीं कर लेना है।